हेलो एवरीवन, मैं हूं आई ट्रब शूटर और आप देख रहे हैं टेक्निक जिला यूट्यूब चैनल। अगली प्रॉब्लम है इसके टायर की। इसका जो टायर है वो ये है। इसके टायर में जो ग्रिप है ना, ये 3 ग्रिप देख रहे हो आप। इस तीनों ग्रिप में पथरी फंस जाती हैं, बड़ी बड़ी अच्छी खासी बड़े साइज़ की। और जब ये फंस जाती हैं इसमें और आपकी गाड़ी स्पीड से चलती है 20-30 की स्पीड के ऊपर, तब आपको टक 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 आवाज़ आनी शुरू हो जाती है, कभी लेफ्ट से, कभी राइट से, कभी आगे से, कभी पीछे की बॉडी से। तो कभी कभी तो ऐसा लगता है जैसे गाड़ी के दरवाज़ों में से आवाज़ आ रही है। ये बात मुझे कब पकड़ में आई, जब मेरे 4000 किलोमीटर कंप्लीट हो गए उसके बाद, तब मुझे पथरी फंसी हुई दिखाई दी और उस टाइम आवाज़ आ रही थी, तब मेरे ये बात पकड़ में आई। नहीं तो मैं यही सोचता रहता था भाई मेरे दरवाज़ों में से आवाज़ आ रही है, टक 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 आवाज़ आती ही रहती थी। तो ये अच्छी बात नहीं है भाई। इसमें इतनी जगह है यार, बीच में कोई भी रोड़ी फंस जाती है कहीं भी हो। मैं आपको सैंपल दिखा दूंगा, कभी कोई रोड़ी फंसेगी, बजरी फंसेगी, किसी भी स्पीड ब्रेकर पर रोड़ी फंस जाती है, तो ये सही नहीं है। दूसरा, ये जो नेगेटिव पॉइंट था, ये कॉमन है, ये सबको देखने मिलेगी, टक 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 की आवाज़ आ रही है। दूसरा जो इसका नेगेटिव पॉइंट है वो इस टायर का। आप अगर देखो तो ये टायर है अपोलो अमेजर 4G सीरीज़ का, 4G इको है। हाँ, अपोलो का अमेजर 4G इको। ये टायर 1800 किलोमीटर पे फट गया। 1800 किलोमीटर, आप यकीन मानो, फर्स्ट सर्विस आपकी 1200 से 1400 के बीच में हो जाती है। फर्स्ट सर्विस के बाद ये तुरंत 1800 पे फट गया। अब जब मैं इस टायर को लेके गया कंपनी के पास सर्विस सेंटर पे, वो बोलते हैं, उनका एक बंदा बोलता है ऐसा है आपकी गाड़ी में CNG टैंक रखा हुआ है पीछे, उसका वजन नहीं झेल पाया, ये टायर इसी जगह लगा था नीचे। तो बोलते हैं कि आप ये टायर जो है वजन नहीं झेल पाया। 1 लाख टायर बनते हैं एक दिन में, जन कितने, उसमें एक आध प्रोडक्ट तो निकल जाता है सब पैसा। मैंने कहा चलो ठीक है। फिर मैंने अपोलो की एजेंसी पे कांटेक्ट किया, कंप्लेंट डाली कि भाई मुझे वारंटी तो दो इसकी, कम से कम कुछ रिप्लेसमेंट दो। रिप्लेसमेंट नहीं हो रहा तो मुझसे पैसे ले लो थोड़े, लेकिन मुझे इसके रिप्लेसमेंट में थोड़ा ऑफ करके दे देना। तो वो ये कहते हैं कि हमारा आपकी कंपनी के साथ कोई लेना देना नहीं है, हम अपने टायर बना के बेचते हैं। अगर आप हमसे 4G लाइफ टायर खरीदते तब हम आपको देते, लेकिन हमारा इस टायर से कोई लेना देना नहीं है। मैंने कहा भाई ठीक है। फिर मैं लोकल डीलर के पास गया, तो लोकल डीलर बोलता भाई इस सीरीज़ का तो कोई टायर आता नहीं है, आपको फर्जी टायर चिपका दिया। मैंने कहा ऐसा हो ही नहीं सकता, अगर ये फर्जी होता तो बाकी टायर भी फर्जी होते। तो फिर मैंने कंपनी को फ़ोन किया, अपोलो को, तो उन्होंने बताया कि जितने लॉकडाउन की वजह से जितने भी टायर बन रहे थे प्लांट में, वो सीधे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट को जा रहे थे। मतलब जितनी भी कंपनी गाड़ी बनाती है उन प्लांट को डायरेक्ट दिए जा रहे थे, और इसका भी ऑफलाइन मार्केट में कोई टायर अभी डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया है। और पूरा 1 साल हो गया है, अभी तक ये टायर किसी भी अपोलो के लोकल डीलर के पास नहीं आया, ना इस सीरीज़ का कोई नामो निशान मिला है। तो मैं अभी तक इस इंतजार में बैठा हूँ भाई टायर आएगा तो मैं स्टेपनी में लगवाऊंगा। तब तक मैंने एक MRF का सेकेंड हैंड टायर मैंने ले लिया है, जिसमें 3-4 पंचर थे, मैंने बस मतलब बैकअप के लिए लगा के रखा है। तो यार आप इसकी कंडीशन देखो, 1800 किलोमीटर पर फटा है, देखो जरा, ऐसे ही रखा बिल्कुल नया ताजी। अब एक ने जुगाड़ बताया था कि पैच लगवा लो इसमें, काम चल जाएगा। तो भाई देखेंगे, अगर चला तो चला, नहीं तो बदलेंगे। अच्छा, जो फटा था वो देख लो, ये फटा है, अगर दिख रहा हो। टायर फटने वाली प्रॉब्लम मेरी अकेले की है, बाकी मैंने अभी किसी का नहीं देखा। हो जाता है 1 लाख में एक आध ऐसा निकल जाता है टायर, बाकी जो गिट्टी फंस जाती है वो सबकी प्रॉब्लम है।